बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था जिसका नाम था सप्तवृक्ष वन। यह जंगल अपनी हरियाली, बहती नदियों और रंग बिरंगे जानवरों के लिए प्रसिद्ध था। इस जंगल का राजा था एक शेर जिसका नाम था वीर। वीर को अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह रोज जंगल में घूमता और छोटे जानवरों को डराता। वीर को यह विश्वास था कि उसकी ताकत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। उसकी दहाड़ से दूर दूर तक जानवर कांप जाते। मगर एक जानवर था जिससे वीर को ईर्ष्या थी। महाबली, एक शांत और विशालकाय हाथी। महाबली एक समझदार और दयालु हाथी था। उसका शरीर बहुत विशाल था, पर मन एकदम कोमल। वह रोज जंगल के बच्चों को कहानियां सुनाता, बूढ़ों की मदद करता और जरूरतमंदों को पानी और खाना पहुंचाता। जानवर उससे प्यार करते थे। वीर को यह बात खटकती थी। वह सोचता था, मैं राजा हूं पर फिर भी जानवर महाबली को ज्यादा पसंद करते हैं। धीरे धीरे उसके मन में जलन भरने लगी। एक दिन वीर ने घोषणा की, अब समय आ गया है कि इस जंगल में एक ही राजा हो। मैं महाबली को चुनौती देता हूँ। 3 दिन बाद, चंद्र ग्रहण की रात, हम दोनों के बीच मुकाबला होगा। यह सुनकर जंगल में सनसनी फैल गई। जानवर घबरा गए। वे महाबली के पास गए और बोले, आप लड़ाई मत कीजिए। आप ही सच्चे राजा हैं, पर आप में हिंसा नहीं है। महाबली मुस्कुराया और बोला, मैं नहीं चाहता कि कोई हानि हो, लेकिन अगर बात न्याय और सच्चाई की है, तो मैं पीछे नहीं हटूंगा। दोनों की तैयारी शुरू हो गई। वीर ने अपनी ताकत बढ़ाने के लिए रोज शिकार करना शुरू किया। दौड़ लगाई, पेड़ तोड़े। वह क्रोध से भरता जा रहा था। दूसरी ओर महाबली शांत था। वह अपने दिल को मजबूत कर रहा था, क्योंकि वह जानता था कि मुकाबला सिर्फ ताकत का नहीं, आत्मा की भी परीक्षा होगी। चंद्र ग्रहण की रात आ गई। पूरा जंगल एकत्रित हुआ। पेड़ पौधे भी चुप थे। जानवरों की सांसें थमी थीं। दोनों योद्धा आमने सामने खड़े थे। वीर की आंखों में क्रोध और महाबली की आंखों में करुणा थी। वीर ने पहला वार किया। वह गर्जा और छलांग लगाकर महाबली पर झपटा। महाबली पीछे हट गया। उसने वार नहीं किया। वीर बार बार हमला करता रहा, लेकिन महाबली बस बचता रहा। जब वीर थक गया, उसका दम फूलने लगा, तब महाबली बोला, वीर, लड़ाई सिर्फ बाहुबल से नहीं जीती जाती। सच्चा राजा वह होता है जो सबको साथ लेकर चले, ना कि डराकर। वीर चुप हो गया। वह जमीन पर बैठ गया और सिर झुका लिया। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अगले दिन वीर ने जंगलवासियों से माफी। अब से इस जंगल में मैं नहीं, महाबली राजा होगा। मैं उसकी सेवा करूंगा और जंगल के भले के लिए काम करूंगा। जंगल में खुशियां लौट आईं। महाबली ने वीर को गले लगा लिया। उन्होंने साथ मिलकर जंगल में न्याय और करुणा का राज कायम किया। एक घना जंगल था जहां कई जानवर शांति से रहते थे। उस जंगल का राजा था एक बलशाली शेर जिसका नाम था वीर। वीर बहुत ही ताकतवर था, पर साथ ही थोड़ा घमंडी भी हो गया था। वह सोचता था कि उसकी ताकत के आगे कोई भी चालाकी काम नहीं आ सकती। उसी जंगल में एक लोमड़ी भी रहती थी। उसकी चतुराई और चालाकी के किस्से पूरे जंगल में प्रसिद्ध थे। उसका नाम था चिंकी। चिंकी जानती थी कि शेर से सीधे टकराना मूर्खता होगी, इसलिए वह हमेशा समझदारी से काम लेती थी। एक बार जंगल में सूखा पड़ा। नदियां सूखने लगीं, खाने की कमी हो गई। शेर ने ऐलान किया कि अब जो भी जानवर उसे खाना नहीं देगा, वह उसे खा जाएगा। यह सुनकर पूरे जंगल में डर फैल गया। चिंकी लोमड़ी को भी शेर का डर सताने लगा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह शेर के पास गई और बोली, महाराज, मैंने आपके लिए एक और शेर खोजा है जो आपके ही बराबर ताकतवर है। वह खुद को जंगल का राजा बताता है। शेर को बहुत गुस्सा आया। क्या मेरे जंगल में कोई और राजा? मुझे तुरंत उसके पास ले चलो। चिंकी उसे एक सूखे कुएं के पास ले गई। वहां पानी बहुत कम था, लेकिन उसका इस्तेमाल वह चालाकी से करने वाली थी। उसने शेर से कहा, वो शेर इसी कुएं में रहता है, लेकिन बहुत घमंडी है। आप झांक कर देखिए, वह आपके आने से भी नहीं डर रहा। शेर ने कुएं में झांका और जैसे ही उसने पानी में अपनी परछाई देखी, उसे लगा कि कोई दूसरा शेर उसे घूर रहा है। गुस्से में आकर वह दहाड़ा, पर जवाब में उसकी ही आवाज गूंजी। शेर समझा कि कुएं में रहने वाला शेर उसे चुनौती दे रहा है। आक्रोश में आकर शेर कुएं में कूद पड़ा और उसमें गिरकर फंस गया। वह बाहर निकलने की बहुत कोशिश करता रहा, लेकिन न तो पानी था, न ही बाहर निकलने का कोई रास्ता। चिंकी ने ऊपर से झांका और कहा,
महाराज, यह वही होता है जब कोई घमंड में आकर सोचने की शक्ति खो देता है। जंगल अब सुरक्षित है। शेर ने शर्मिंदा होकर मदद मांगी, लेकिन कोई जानवर उसकी मदद के लिए नहीं आया। कुछ दिनों बाद भूख और थकान से उसकी जान चली गई। उस दिन के बाद जंगल में सभी जानवर चैन से रहने लगे और लोमड़ी की समझदारी की प्रशंसा करने लगे।